प्याज के छिलके से आप लोग ऐसा बढ़िया लिक्विड फर्टिलाइजर बना सकते हो जिससे आपके पौधे पे बहुत अच्छा ग्रोथ हो सकता है एंड पौधे में ढेर सारा फूल आप लोग बहुत इजीली ले सकते हो। इस फर्टिलाइजर को बनाने के लिए आपको जरूरत होगा 5 से 6 प्याज के छिलके और इस छिलके को आप लोग किसी बर्तन के अंदर इस तरीके से डाल दोगे। इसके बाद आप लोग जो है इसमें 1 लीटर तक पानी डाल दोगे ताकि पूरा जो प्याज का छिलका है वो पानी के अंदर अच्छी तरीके से डुबो रहे। अभी इस प्याज के छिलके को और पानी को बहुत अच्छी तरीके से अपने हाथों से मिक्स कर दोगे और इसको मिक्स करने के बाद आप लोग किसी शेड एरिया में इसे 5 से 6 दिन के लिए रख दोगे। 5 से 6 दिन के बाद आप लोग देखोगे कि पूरा फर्टिलाइजर एकदम से रेडी है, लेकिन हम लोग अभी इसे अपने पौधे पे इस्तेमाल नहीं कर सकते क्योंकि ये एक बहुत ही